जय माता दी दोस्तों। कई बार हम कुछ कार्य से निकलते हैं और वो कार्य पूरे नहीं हो पाते, विघ्न आ जाते हैं और हमें लगता है क्योंकि हम कार्य पे निकलने से पहले हमें छींक आई थी, शायद उसके कारण ऐसा हुआ है। तो क्या पड़ता है प्रभाव छींक का हमारे कार्यों पर, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में आपको जानकारी दी जाएगी। आप लोगों से अनुरोध रहेगा कि अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही दिए गए नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें, जिससे हमारे हर अपकमिंग वीडियो की जानकारी आपको समय रहते मिल पाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब बात कर लेते हैं छींक के बारे में। तो जो छींक है प्रायः सभी दिशाओं की खराब ही होती है। अगर आप अपनी छींक की बात करें तो वो तो अशुभ है ही, साथ ही अगर गौ माता की छींक आपके सामने होती है तो वो मरण समान मानी जाती है। जो बाईं ओर छींक हो तो वो दोषकारक नहीं है। इसके अलावा अगर आप किसी कार्य से निकल रहे हैं और कन्या की छींक, विधवा की, मालिन की, धोबिन, वैश्या, रजस्वला, स्त्री, ये सब अगर छींक आपके सामने होती है तो ये विशेष रूप से अशुभ मानी जाती है। इसके अलावा आसन पर, शयन में, शौच पे, दान करते समय, भोजन करते समय, औषधि का सेवन करते समय, विद्या आरंभ करते समय, बीज बोने के समय, युद्ध पर जाते समय, विवाह के समय, सर्दी से होने वाली छींकें, बच्चे और बूढ़ों की छींक तथा हट से छींकना भी विफल होता है। अगर आपके कोशिश करने पर भी छींक नहीं रुक रही है तो ऐसा माना जाता है आप जिस कार्य से भी जा रहे हैं उसमें विघ्न बाधाएं आनी ही आनी है। और एक बहुत पुरानी कहावत भी है कि एक नाक दो छींक सब काम बने ठीक। तो ये भी कहा जाता है कि अगर आप जोड़े में छींक रहे हैं, 2 बार छींक रहे हैं, तो फिर ये बुरा नहीं होता है। उम्मीद करते हैं आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। आपके जो भी सुझाव हों या कोई प्रश्न हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। माँ भगवती कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। आप सभी का कल्याण हो। धन्यवाद।